रात भर पार्टनर के खर्राटे अगर आपकी नींद के दुश्मन बन गए हैं, जिसकी वजह से आपकी सुबह बेहद थकान भरी होती है, तो शायद शहद का ये घरेलू नुस्खा आपका खोया सुकून लौटा सकता है। ये नुस्खा न सिर्फ आपको खर्राटों से मुक्ति दिलाएगा, बल्कि अच्छी नींद लेने की वजह से आपकी सेहत भी बनाए रखने में आपकी मदद करेगा। शहद। 1 कप गुनगुने पानी में 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह घोल लें। रोज रात को सोने से पहले इस पानी को पिएं। ऐसा करने से आपको कुछ ही दिनों में इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इलायची। रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पिएं। ऐसा रोज करने से खर्राटे की समस्या दूर होती है। हल्दी। हल्दी को अधिकतर समस्याओं का रामबाण इलाज माना गया है। रोज सोने से आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पीकर सोने से खर्राटे की समस्या से आराम मिलता है। पुदीना। सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करें। ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है और सांस लेने में आसानी होगी। अगर आप चाहें तो नाक के पास पुदीने का तेल लगाकर भी सो सकते हैं। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन दबाकर।